राजाध्यक्ष पशुपति भिक्षुक परिचारक धूर्तो दिगंबर शूरो हरिण पाण्डुलोचन प्रशांत शांतिद शुद्ध श्रद्धर शंकर प्रिय बांधव अष्टमूर्ति निधि षष्ठ ज्ञान चक्षु प्रभावर अष्टाधार षडाधार फलयुक्त शक्सका उपरो बुधमादिशो भूपत्य दुधुरन्त चरकं भावधारी मुण्डी च नाडी यत्कोपवीता हंसुंकारो न हस्तं विमारन् शोभनस्तका शुद्ध नीलांजन प्रत्युदैत मुंडभूषित बलिभुनाथो बालो अबाल पराक्रम सर्वापत्तारणो दुर्गो दुष्टा भूत निषेवित कामी कलानिधि कांत कामिनी वशकृद्दौवशी जगरक्षारो